असल नाजरीन वेलकम टू ऐसा हेल्थ टिप्स आई होप कि आप सब बिल्कुल खैरियत से होंगे नाजरीन आज हम बात करेंगे एक ऐसे होम मेड ड्रिंक के बारे में जो उन खानी और बच्चियों के लिए है जिनको पीरियड्स के दौरान uh, शदीद दर्द का सामना करना पड़ता है उनको कमर में दर्द रहता है और uh, फिर ज़ाहिर सी बात है जब uh, ये मंथली ये साइकिल तो है ही और इसमें स्कूल जाने वाली बच्चियाँ कॉलेज और घर में भी इवन काम करने वाली जो ख़वान है अगर उनको ये प्रॉब्लम होता है तो उनकी वर्किंग बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब होती है बल्कि कुछ बच्चियों ने तो मुझे कहा कि उनको जब ये प्रॉब्लम होता है तो वो उनको मेडिसिन लेनी पड़ती है या फिर इंजेक्शंस तक इवन लगवाने पड़ते हैं तो इसलिए मैं मैंने सोचा कि इस पर वीडियो बनाई जाए और एक ऐसा ड्रिंक बनाया जाए घर में दूध में मुख्तल चीज़ें डाल के जो उनके लिए हंड्रेड परसेंट इफ़ेक्टिव हो जिससे ना सिर्फ दर्द ख़त्म होता है बल्कि उसमें चूँकि आपको पता है पीरियड्स के दौरान बहुत ज़्यादा कमज़ोरी हो जाती है ख़वान को और उनसे काम काज करने में या पढ़ने में या आने जाने में भी प्रॉब्लम होता है तो वो इस ये ड्रिंक जो है ये इस कमज़ोरी को भी दूर करेगा और दर्द को बहुत हद तक बल्कि सौ फ़ीसद उसको ख़त्म करेगा तो इस सिलसिले में मैं आपको बताना चाहूँगी कि हमें कौन सी चीज़ें चाहिए हमें चाहिए एक गिलास दूध और दो खजूरें ठीक है इनकी गुठली निकाल के हम छोटे छोटे पीसेस में कर लेते हैं एक अंडा अंडा कोशिश कीजिए कि आपको देसी मिल जाए अगर देसी अंडा नहीं मिलता तो आप दूसरा अंडा भी यूज़ कर सकते हैं मुझे इस वक्त देसी अंडा नहीं मिल रहा था मेरे पास मौजूद नहीं था तो मैं दूसरा यूज़ करूँगी एक चुटकी हल्दी हेल्दी एंटीसेप्टिक है ये दर्द में चाहे अंदरूनी दर्द हो बाहर की दर्द हो उसको ख़त्म करने में ये इंतहाई आ, आ, मजरब चीज़ है और साथ हमें शहद चाहिए आप शहद भी इस्तेमाल कर सकती हैं और आ, अगर घर में गुड़ या शक्कर है तो उसको भी इस्तेमाल किया जा सकता है चलें जी अब हम बनाते हैं इस रेमेडी को आप मेरे साथ ही रहिएगा हम सबसे पहले जो डेट्स हैं इसके अंदर से गुठली निकाल लेंगे ठीक है जी और इसको छोटे छोटे पीसेस में काट लेंगे खजूर के तो वैसे ही बेशुमार फ़वाद हैं और ये ताकत का ख़ज़ाना है आयरन का ताकत का इसमें ओमेगा थ्री फैटी एसिड्स मौजूद है ये देखें हमारे पास छोटे छोटे पीसेस हैं इसको हम दूध में डाल के बॉईल करेंगे और फिर आगे देखते हैं क्या होता है व्यूअर्स मैंने दूध ऊपर रख दिए एक ग्लास अब मैं इसमें डेट्स डालने लगी हूँ खजूरें मैंने डाल दी हैं अब इसको बॉयल करेंगे कम अज़ कम पाँच से सात मिनट ये बॉइल होगा ये जब बॉयल हो जाएगा तो उसके बाद इसमें हम अंडा ऐड करेंगे अब ये बॉईल आ रहा है बहुत सी को ये प्रॉब्लम होता है दर्द का और इतना शदीद होता है कि पीरियड्स आने से पहले तीन चार दिन तक उनको दर्द स्टार्ट हो जाती है तो अगर ये उनको पीरियड्स की जो एग्ज़ैक्ट डेट है उससे वो तीन चार दिन पहले ड्रिंक पी लें मतलब दो तीन दिन पहले से ही रोज़ रात को पीना शुरू करें और सोने से पहले पी लें तो इन ताला उनको किसी किस्म की मेडिसिन की जरूरत नहीं पड़ेगी और कोई इंजेक्शन और कोई आपको ट्रीटमेंट करवाने की जरूरत नहीं पड़ेगी ये इतना परफेक्ट है और इतना ये फ़ायदेमंद है अभी इसको बॉयल आना शुरू हो गया आप देख सकते हैं तो ये हमने तकरीबन पाँच से सात मिनट इसको बॉईल करना है उसके बाद हम इसमें अंडा ऐड करेंगे फिर हल्दी और बाकी चीज़ें अब इसमें बॉईल आ रहा है और हम इसमें हल्दी ऐड कर देंगे हमारे तकरीबन ये फाइव मिनट्स हो गए इसको बॉईल आते हुए तो इस स्टेज पे हम इसको इसमें अंडा ऐड कर देंगे और मैं वो आपको कि किस तरह से आप ऐड करेंगे ठीक है जी देख सकते हैं कि ये हमारा बॉयल हो रहा है अच्छा ये तकरीबन सात मिनट इसको बॉईल आ गया है अब इस स्टेज पे हम अंडा ऐड करेंगे और उसको अच्छी तरह से विस्क करेंगे फेंटेंगे ठीक है इसको देखिएगा मैं अंडा इसमें डाल रही हूँ और अब इसमें देखते तरह मैं इसको बहुत अच्छी तरह से करूँगी ताकि ये अंडे की छोटी छोटी गुठलियाँ भी ना बने और इसके कोई चंक्स ना बने ठीक है ये अच्छी तरह हमें तकरीबन दो मिनट तक इसको करना है इसके अंदर इसकी स्मेल भी बिल्कुल नहीं आती ये स्मेललेस होता है और किसी किस्म की गुठनियाँ और छोटे छोटे जो पीसेस बन जाते हैं ना अंडे के जब हम उसको पकाते हैं तो ऐसा भी कुछ नहीं होता अगर आप फ़ौरी तौर तो पर कर तो देते हैं तो थोड़ा सा दिखा देना ये ये हम इसको ऐड करेंगे इसके अंदर खजूरें भी हैं और सब कुछ है ठीक है जी जी नाजरीन हमारा ड्रिंक रेडी है इसमें मैंने आपको दिखाया था कि हमने दो खजूरें डाली थी दूध के अंदर और हल्दी डाली थी उसको अच्छी तरह से बॉयल uh, किया था बॉयल करने के बाद एंड में हमने जब इसमें अंडा डाला है तो अंडे को बीच में पकाया नहीं है बल्कि उससे पहले हमने चूल्हा बंद कर दिया था फ़्लेम बंद कर दी थी उसको अच्छी तरह विक्स विस किया था uh, उसको मिक्स किया था उसके अंदर अब हम डालेंगे इसमें शहद और अगर आपको शहद नहीं पसंद हो तो आप इसमें शक्कर डाल सकते हैं चीनी अवॉइड कीजिएगा शक्कर डालें या फिर जैसे सर्दियों का मौसम अब है तो आप शहद इस्तेमाल कर सकते हैं अपने टेस्ट के मुताबिक तो मैं इसमें तकरीबन आधा छोटा चम्मच जो है वो शहद ऐड करूँगी और ये देखें शहद का एक अपना ही जायका होता है और उस और वो बेशुमार फवाद हैं उसमें अगर हम उसको सादे पानी मिलें ये देखिए इसके अंदर आपको ये छोटे छोटे चंक्स नज़र आ रहे होंगे जू के ठीक है तो ये एक भरपूर गज़ाइत से भरपूर एक ड्रिंक है इससे ना सिर्फ दर्द का आपको आराम आएगा बल्कि इससे जो कमज़ोरी हो जाती है ख़ुवा को और उनका काम करने को दिल नहीं करता और उस दर्द की वजह से तो खुतन बहुत चिड़चिड़ी भी हो जाती हैं तो इस वजह से ये ड्रिंक बनाएँ इसको पीएँ इसका टेस्ट बहुत अच्छा है और पिए और फिर मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा कि आपको कैसा लगा यह 100% परसेंट होम मेड रेमिडी है और 100% परसेंट इफ़ेक्टिव है इसको लेने के बाद आपको किसी डॉक्टर हकीम या किसी के पास जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी इन ताला तो नाजरन ये आज का प्रोग्राम था आप मुझे ज़रूर बताइएगा आपको कैसा लगा इसको आज़माइएगा ज़रूर इनशा ताला आपको बहुत फ़ायदा मिलेगा मुझे आपकी राय का इंतज़ार रहेगा मिलते हैं एक नई रेमेडी के साथ तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़